हेलो फ्रेंड, जैसे कि आपने थंबनेल में देखा होगा शॉर्ट टर्म में कार की सर्विसिंग। हाँ, ये सही बात है। मैं आपको दिखाता हूँ। ये मैं अपनी सेंट्रो कार की सर्विसिंग करवाने आया हूँ, मतलब कार वॉश। बहुत अच्छे से वॉशिंग होती है कार की। मैं आपको उसमें दिखा देता हूँ। अभी पहले प्रेशर मार लिए। अच्छा। जब वो चक्के के नीचे हर जगह प्रेशर मार रहे हैं मिट्टी निकलने के लिए। ये पूरी मिट्टी निकल रही है। अब ये अपन शैम्पू या जो लोग का रहता है उससे अपन वॉश करवा रहे हैं गाड़ी को। और अगर आपको अंदर और बाहर की दोनों वॉशिंग कराएंगे तो उसका 200 रुपीज़ लगेगा। अंदर बाहर दोनों से वॉश कर देंगे। अभी मैं सिर्फ बाहर से करा रहा हूँ क्योंकि मेरे को टाइम नहीं है इतना। आप अगर कमेंट करोगे तो मैं इसका एड्रेस या नंबर भी दे दूँगा। ये रायपुर में है। आपको जहाँ अगर रायपुर में करवाना है तो आप मुझसे नंबर ले सकते हैं। बहुत अच्छे से वॉशिंग होती है यहाँ कार की। मात्र 100 रुपये में वॉशिंग करते हैं यहाँ पे। मैं आपको पूरी दिखाता हूँ वीडियो किस तरह से वॉश करते हैं, और वॉश होने के बाद ही मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसी हो जाती है गाड़ी मेरी वॉशिंग के बाद। ये पूरी गाड़ी में शैम्पू कर देते हैं। ये देखो मेरी गाड़ी धुलने के बाद मैं दिखाता हूँ आपको। देखो ये मैं अंदर से धुलवा रही हूँ गेट वगैरह। ये रात के समय दिख नहीं होगा, बाकी आपको तो शाइन तो दिख ही जाएगी नहीं, धुलने बुकिंग के करा बाद। के आ ये गया हूँ थोड़ी सा। मेरी गाड़ी अभी चमक रही है धुलने के बाद। ये रही पूरी चमक गई गाड़ी मेरी। सीधा वही लूँगा।